Give me one. Thank you for joining. This is Veena, who has just signed in. Mansi, thank you for joining. Ehsan, Barsha, this is Mitrali. Tanvi, Sahil, Anjon, Saha, Bilal, Jen, Nikim, Tanvi. Yes, good afternoon, Tanvi, Mansi. Thank you for joining us. Poonima, Altamash, Ahmad, Tuni Behra, RJ, Z, Irshan Khan. When I go home, I'm going to have pizza. Is this right, ma'am? Yes, Elsa. Absolutely. Let me just say hello to each and everyone and then I can tell you, but still perfect. Yes, Mitrali, this is Dhoke. Dhoke, is that right? Dhoke. I think that's a Maharashtra name. Na? Good afternoon, beta. Thank you, Pooja Reddy, Shobha, for joining us. English, Sikho, kya baat hai? Nida, Mitrali, thank you for joining. Danish, Shalini Gupta, Yasmin Sheikh, very good afternoon, Yasmin. Munna, Shalini Gupta, Nusrat, Shobha, Pratima, Basudev Gautam, Pooja Reddy, Shobha. Thank you everyone for joining us. Bittu Kumar, good afternoon, Bittu Kumar. This is yes, ma'am, good afternoon. Yes, Abhay, I was about to say, Abhay, good afternoon, and you said good afternoon to me. Yes, ma'am. Very good afternoon, ma'am. Very, very good afternoon, Vishnu Kumar. I think this particular today's class session, Abhay, you have attended. This is I remember it. Harsha, thank you for joining. Yes, very good afternoon, Anupama. Chaliye, shuru karte hain. You all have joined Hello English classes, and in Hello English classes, we are trying to make you accustomed with a language. We are trying to make you understand the language. In a way, it becomes, you know, more useful to you in the sense of usefulness that whenever you are doing your regular, every day-to-day work, things become. Now, when we are doing these kinds of exercises with you or learning with you in every section, you are automatically learning the language. So it's going, we are trying to take the classes or we have framed the whole set, the concept in such a manner where you know, instead of talking about, okay, just the language, or just the speaking, no, it's a combination of it, that when I have to speak, what way I have to speak, and when I'm learning that way, automatically the grammar and English, all aspects are something that I can understand there. So let's get started. Today, if you're sitting with a notepad and pen, I am, of course, sitting with a pencil and a notepad. I don't know about you people, but I always sit with a notepad and a pencil. Even if I'm sitting with few people, because as a teacher, there are some things even I need to note down. There are places where even I get stuck and I'm still in a learning mode. I don't know about you people. So please sit with your notepad and pen. And one more requirement there. Today, we are going to learn vocabulary. आपको पता है वोकैबुलरी क्या होती है? आप जब हेलो इंग्लिश के एप्लीकेशन के साथ जुड़ते हैं तो हेलो एक्ट करता है, जो हमने क्लासेस आपके लिए डिफाइन करी है वो बेसिकली सिर्फ अंग्रेजी सीखना नहीं है, हमने उसको दूसरे तरह से रखने की कोशिश करी है कि हम जो कहना चाहते हैं ना, हम पहले उस बात को सीख लेते हैं। उस बात को जब हम सीखते हैं तो क्या होता है, हम अंग्रेजी को प्लेसिंग कैसे करते हैं वो ग्रामेटिकल सेक्शन को भी समझते हैं, फिर उसको बोला कैसे जाता है उसको भी हम समझते हैं। तो बेसिकली इंस्टेड ऑफ लर्निंग इन अ पैटर्न दैट द स्कूल्स हैव बीन टीचिंग अस, दिस हैज बीन डन इन अ फ्रेम ऑफ थॉट दैट इट्स एन एप्लीकेशन बेस्ड, बेसिकली अ लैंग्वेज विच इज इन एन एप्लीकेशन बेस्ड। एंड वन मोर लाइन आई वॉन्ट ऑल ऑफ यू टू ऑलवेज कीप इन माइंड दैट इंग्लिश इज जस्ट लैंग्वेज, इंग्लिश इज जस्ट लैंग्वेज, इट्स नॉट नॉलेज। तो खुद को कभी ये मत सोचो कि मेरे को अंग्रेजी नहीं आती तो मैं खुद को इंफीरियर समझू, ये जो सोच है ना, बिकॉज भाषा अंग्रेजी की इसलिए समझनी है क्योंकि औरों के साथ हमें ये फील होता है कि भाई मैं अपने आप को बहुत लो फील करने लग गया हूँ तो अंग्रेजी आती है और मुझे नहीं आती, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने ये बात बोली है। डोंट एवर आई एम मिसिंग आउट ऑन समथिंग, नथिंग ऑफ दैट पार्ट, इज जस्ट लैंग्वेज, दैट्स ऑल। Communication with this language universally is accepted, that I agree. बहुत ज़्यादा लोग बोलते हैं ये भाषा और हम बातचीत करते हैं कहीं बाहर देश के किसी और ऐसे देश से या अपने खुद के स्टेट से, तो हमें थोड़ा सा बेटर फील होता है, we can communicate, that's all.
Okay, there is one more thing. As far as Hello English Pro program is concerned, if you want to come and talk to me directly, you have to type BEENA1010. That's my code. Let's get started. We are here talking about straight vocabulary. Somebody can tell me what is vocabulary? Vipul Anand, aap batayenge vocabulary hota kya hai? Vocabulary means, ma'am, the words can use the meaningful word. It's called vocabulary. आपने जो बोला बिल्कुल सही है. बिल्कुल ने जो बात करी बिल्कुल सही है. क्या है बेसिकली शब्द? ये जो शब्द हैं ये बनते कैसे हैं? ये शब्द बनते हैं जो सीखते हो, एबीसीडी को सीखते हो, इनको कंबाइन. गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून मैम. सुबह गुड आफ्टरनून. बहुत देर से कोशिश कर रही हैं आप. थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग शोभा श्रीनिवास. गुड आफ्टरनून मैम. दिस इज माय फर्स्ट क्लास मैम. ओके, सो वी हैव श्रीनिवास एंड वी हैव गॉट गोपने सरक. हाँ यस मैम. तो मैं आप लोगों के सरनेम से ही बुलाऊंगी बिकॉज श्रीनिवास इज द ओल्ड स्टूडेंट ऑफ माइन और गोपने तुम नहीं आज जुड़ी हो हमारे साथ. यस मैम. थोड़ी देर हमारे साथ जुड़ो, देखो मैं आती हूँ आपके पास. ठीक है? ओके मैम, थैंक यू. थैंक यू सो मच. थैंक यू. सो आई जस्ट फॉरगॉट व्हाट वाज आई टॉकिंग अबाउट. वोकैबुलरी. तो वोकैबुलरी बेसिकली बहुत साधारण सी चीज है. कोई भी भाषा आप सीखे तो उसके अल्फाबेट्स को अगर आप सीख लेते हैं ना, जो शब्दों को जब आप शब्द नहीं, ये जो ए बी सी डी एक एक जब आपके ये जो अल्फाबेट्स को जब आप सीखते हैं इनको कंबाइन करके कि हर शब्द को एक इस्तेमाल में लेते हैं. अगर ये शब्द ही नहीं होंगे तो आप अपनी बात कैसे कहेंगे? तो बेसिकली व्हाट आर दीज वर्ड्स? एक्चुअली दीज वर्ड्स आर सपोज टू बी द इंग्रेडिएंट्स ऑफ माय लैंग्वेज. मेरे पास अब ये फोन नहीं है जहां पे मैंने सारा डेटा सेव कर रखा. ये डेटा यहाँ होता है दिमाग में. इसको याद करना पड़ता है. इसको याद करने के लिए कल हम आपके सामने नहीं आते हैं सैटरडे संडे. तो क्या करते हैं हम सैटरडे संडे? आपसे एक्सपेक्ट करते हैं कि 5 दिन आपने जिस भी टीचर से हेलो इंग्लिश में कुछ भी पढ़ा हो उसको बैठ के रिवाइज करें. वोकैबुलरी तो मस्ट है. मस्ट मतलब मस्ट है. कुछ भी नहीं हो सकता अगर आपके पास शब्द नहीं है, क्योंकि जब शब्द होंगे तभी उनको तुम प्लेस करोगे. तभी जो हम इक्वेशन समझाते हैं कि इसको ऐसे लिखो फिर इसके बाद ये लगाओ फिर इसके बाद ये लगाओ, वो तभी होगा जब तुम्हारे पास शब्द होंगे. उसके बगैर कुछ नहीं हो सकता. दीज आर वेरी सिंपल वर्ड्स व्हिच वी हैव कम अप विद. लेट्स गेट स्टार्टेड देयर. सो वी आर टॉकिंग अबाउट दीज वर्ड्स हियर. वेरी गुड आफ्टरनून अनुपमा, आपको सुजाता, शैलसा, सुरेश, ओम बाडे, देविस, रुथि, श्रीदेवी, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग देयर. चलिए लेट्स गेट स्टार्टेड. स्ट्रेट नाउ हमारे साथ में जो नई कॉलर जुड़ी है प्रो के साथ में, उनको मैं स्पेशली बता रही हूँ गोपने सरफ. ये आप 4.4 जो देख रही हैं ऑप्शन, इनमें से एक ऑप्शन आपको उठाना होगा. अब yes, यहाँ का क्या मतलब है? स्ट्रॉन्ग डिजायर टू ट्रेवल इज कॉल्ड. एक बार तुम कोशिश करोगी जवाब देने की ये शब्द की प्लीज मुझे. गोपने सरक. यस मैम. यस मैम. रीड द आंसर फॉर मी प्लीज. अ स्ट्रॉन्ग डिजायर टू ट्रेवल इज कॉल्ड वंडरलस्ट. ठीक है, थैंक यू सो मच. इसको वैसे बोलते हैं वंडरलस्ट. वंडरलस्ट. ठीक है, वंडरलस्ट. ओके मैम. श्रीनिवास, शोभा कम. श्रीनिवास, शोभा. यस मैम. नो आप. या मैम. श्रीनिवास. या मैम. हाँ कम. गुड आफ्टरनून. वेरी गुड आफ्टरनून शोभा. आई एम आस्किंग यू दिस वर्ड वंडर लस्ट इज अ कंपाउंड वर्ड. कैन यू एक्सप्लेन मी द मीनिंग ऑफ वंडर एंड लस्ट? वंडर एंड व्हाट मैम? यू टेल मी. आई विल नॉट टेल यू. आई जस्ट ओपन माय माउथ. यू टेल मी. Wanderer means he's roaming, ma'am. He's placing in one place to another place. He's a wanderer, ma'am. He wander from one place to another place, ma'am. One minute. I have something to somebody saying something. Just a second. Okay.
Sorry, Shobha, there was something came up from the Hello English only. They wanted to ask something. Shobha, could you please come and give me the answer again? Wanderer means they wander from one place to another, ma'am. Like Eskimos and all that people, they wander from one place to another place. Okay. And what is lust? What, ma'am? I couldn't hear lust. You, ma'am. Sorry. L-U-S-T. Understand it. Lust. Uh-huh. मैंने आपसे बोला कि अगर आपके पास शब्द नहीं होंगे ना देन इट विल बी वेरी डिफिकल्ट फॉर यू टू लर्न द वोकैबुलरी और क्रिएट द वोकैबुलरी व्हाट इज हैपनिंग हियर हियर यू आर टॉकिंग अबाउट अ स्ट्रॉन्ग डिजायर टू ट्रैवल दैट मीन्स देयर आर टू थिंग्स यू रिक्वायर एक तो तुम्हें ट्रैवल करना है और दूसरा तुम्हारी बहुत इच्छा है उसको करने की राइट उन दोनों को कॉम्बिनेशन के शब्द को मुझे जोड़ना पड़ेगा अंग्रेजी में तभी तो अपनी बात कहनी पड़ेगी ना एक ही शब्द है वो या स्ट्रॉन्ग डिजायर आई हैव अ स्ट्रॉन्ग डिजायर टू ट्रैवल या फिर मैं बोलू शोभा इज अ वंडरलस्ट कौन सी चीज में अपनी बात कहना तुम्हें ज्यादा फोर्सफुल या इम्प्रेसिव लगता है Then you use the vocabulary. That's a sentence. That is the reason vocabulary becomes very important for in life to learn. And I will again and again tell you, read as much as possible. Read as much as possible. Pick up a newspaper and start reading every day one column there. Let's go to the next. Shivangi, Pooja, Pratap, great going there. A short script specially for pleasure is called A short trip, specially for pleasure, is called Pooja. Ajayye, please. Pooja, when is it? Pooja Reddy. Please come and read this for me. Yes, ma'am. Read this sentence for me. A short trip, especially for a pleasure, is called an excursion. Excursion. Going on a trip just for pleasure is called excursion. Bolo dobara. Pooja, ready? Yes, ma'am. Excursion, ma'am. Yes. An excursion. Okay, thank you, ready. Thank you, Pooja, Amit, Shobha, Rajvinder, Komal, and this is and Chai. कोशिश करिए ओके रमेश पायोर इफ इट इज योर फर्स्ट क्लास आई विल रिक्वेस्ट ऑल दोस डू जो जॉइन मी फॉर द फर्स्ट टाइम उन सब जिन सब ने मुझे पहली बार अभी ज्वाइन किया है प्लीज क्लास में दो तीन क्लासेस में बस देखिए ऑब्जर्व करिए क्लासेस को एंड देन यू कैन कंटिन्यू टू पार्टिसिपेट एंड इफ यू नो हाउ टू पार्टिसिपेट हाउ टू गो अबाउट इट यू कैन जस्ट स्टार्ट सिलेक्शन राइट ऑप्शन फॉर अस Ehsan Khan, would you get some vegetables? Yes, it is right. Ehsan Khan, answer sahi hai. Hindi mein kya meaning hai, ma'am? Kiska meaning chahiye, Harsha, tumhe? Jisko abhi baat karte, Hindi mein bhi samjhate. To get a ride in a passing vehicle by holding out your arm with your thumb up as you stand on the side of the road, it's what called as hitchhike. It's called as hitchhike. लिफ्ट के लिए मांगते हैं ना हम तो दैट इज कॉल्ड एज हिच हाइक एंड व्हाई इट इज कॉल्ड एज हिच हाइक बिकॉज आई वांट टू हिच इन समबडीज आई वांट टू गेट अटैच इन समबडीज हाइक मतलब आप ले रहे हैं उधारी की चीज है आपकी चीज नहीं है और आप उसमें जाके ट्रैवल करना चाहते हैं एक डेस्टिनेशन से दूसरे डेस्टिनेशन पे तो हिच हाइक जब भी आप रोड पे खड़े होके और लिफ्ट के लिए मांगते हैं चढ़ने के लिए मांगते हैं ऐसे जने से जिसको आप जानते नहीं हैं लेकिन आप अपनी यात्रा पूरी करना चाहते हैं तो उसको कहते हैं हिच हाइक ओके देयर इज वन मोर चाइल्ड हर्षा आस्किंग द हिंदी मीनिंग फॉर दिस देखो जब भी तुम घूमने जाते हो और घूमने किस लिए जाते हो अलग अलग रीजन होते हैं घूमने जाने के एक कारण होगा कि मेरे को बिजनेस के लिए जाना है राइट एक कारण हो सकता है कि मेरे को स्कूल से घुमाने के लिए प्लेजर के लिए लेके जा रहे हैं एक कोई एडवेंचर ट्रिप हो सकता है आपका कि मेरे को
कैंपिंग करनी है, इस तरह की कोई चीजें। लेकिन हम जब वो भी प्लेजर नहीं आता है बेसिकली, लेकिन किसी भी तरह का ट्रैवल एक जगह से दूसरी जगह पास करना जस्ट फॉर फन, आपको अच्छा लगता है प्लेजर के लिए जब आप जाते हैं, तब हम उसको कहते हैं एक्सकर्शन। एक और शब्द आया, एक बहुत होती है जिसको घूमना पसंद है और वो बहुत ज्यादा होती है। ऐसे बहुत सारे आजकल के ट्रैवलर्स हमें मिल जाते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाने वाले को ट्रैवलर कहते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाना ट्रैवल होता है, और जो प्लेजर के लिए ट्रैवल करता है उसको कहते हैं वंडरलस्ट। तो वी हैव वंडरलस्ट, वी हैव गॉट एक्सकर्शन। जरा ध्यान दीजिएगा, एक्सकर्शन के आगे एम लगा हुआ है, क्यों? क्योंकि ये वॉवल ए ई आई ओ यू वाला शब्द है एक्सकर्शन, तो वहां पे ए एन लगता है, एन एक्सकर्शन। अ शॉर्ट ट्रिप स्पेशली फॉर प्लेजर इज कॉल्ड एन एक्सकर्शन, यू कैन डायराइट इट जस्ट डायरेक्टली एक्सकर्शन। हियर हमने डायरेक्टली वंडरलस्ट लिखा हुआ है। गोइंग टू द नेक्स्ट, ट्राई दिस आउट प्लीज, कम। अब है अच्छा, he must be having his food, sorry. Z, could you please come? Yes, ma'am. Ma'am, I speak truth. I do not know any word of meaning. I just select any option. अच्छा, तुम इंग्लिश में पढ़ सकती हो ना जी, जो ऊपर लिखा है yes, ma'am. पता है, तुम पढ़ सकती, पढ़ो। Okay. To go on a long and difficult journey made by walking. Answer is first one, trek. Trek. बोलो trek. Trek. Trek क्या होता है? देखो, जिसको साधारण तरीके से समझते हैं जी, एंड मैं सबके लिए रेफर कर रही हूँ। देखो, होता क्या है, तुम जब पहाड़ों पे चढ़ोगे, तुम ऐसी जगह चढ़ोगे जहां पे सीधी चढ़ाई नहीं होती है, मतलब सीधे सीधे रास्ते नहीं बने हुए। रास्ते कब सीधे बनते हैं? जब हम रोड को सीधा बनाने के लिए चीजों को काटते हैं, छाटते हैं, प्लेन सरफेस बिछाते हैं, राइट? अब तुम्हें इस तरह, तुम ऐसा एक ट्रैवलर हो जिसको पहाड़ों पे चढ़ने का शौक है, मान लीजिए हम पहाड़ों की, बिकॉज हम ट्रैक वर्ड बेसिकली पहाड़ों के साथ ही ज्यादातर जोड़ा जाता है, तो ऐसी जगह जो बर्फ के पहाड़ हो या साधारण पहाड़ हो, पहाड़ हो, जो साधारण से मेरा मतलब है कि फॉरेस्ट एरिया नहीं हो के सैंड्यूज वाली जगह भी हम नहीं ले सकते, जैसे जहां पे बहुत मिट्टी विट्टी की जगह, पर बेसिकली एक ऐसी जगह जहां पे सीधे साधे रास्ते आप, वहां क्या होता है, तुम जैसे जैसे पांव रखते हो एक एक रास्ता बनता चला जाता है, राइट? अगर वो डेजर्ट वाला एरिया होगा तो वो मिट्टी से ढक जाएगा, नहीं तो जब तक तुम बनते जाओगे वो तुम्हें ट्रैक बनाना पड़ता है चलने के लिए। एक एक पांव को जब तुम रखते हो तो वो ट्रैक बनता है, इसलिए ये वर्ड लिया गया है ट्रैक, टी आर ई के, ट्रैक। वंडरलस्ट है, बट आई लव टू गो ऑन एडवेंचर्स बिकॉज आई लव ट्रैकिंग। आईएनजी फॉर्म इज द प्रेजेंट कंटीन्यूअस दैट वी आर यूजिंग हियर। जी, मेरी बात समझ आई तुमको? यस मैम। अच्छा, मैं एक बार पीछे चल के वापिस इसको रिफ्रेश करती हूँ एक बार, और आप लोगों के लिए एक सेकेंड के लिए, just take this quickly. If suppose I take this, okay, we have done this. Okay, if I take this word, the second word there, shriek. Shriek कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक अंग्रेजी में, एक अंग्रेजी की फिल्म का नाम है। तो आपको अगर लग रहा है कि अरे ये क्या नया शब्द आ गया, peck, जब आप देखते हो what do you call this, मुर्गी जिस तरह से दाना उठाती है, अब सिर्फ मुर्गी नहीं उठाती है, बर्ड सारी पैक करती है, वो अपने अपने क्या कहते हैं, फॉरगेटिंग द नेम, बीक को जब वो खोलती है और बंद करती है उसको कहते हैं पैक करना। रैक, डब्ल्यू आर ई सी के, रैक होता है जब वो टूटने की, लकड़ी की जो टूटने की सी आवाज नहीं आती है, उसको कहते हैं रैक।
तो बेसिकली देर आर सेम साउंड वर्ड्स, दे आर कॉल्ड एज होमोफोन्स. तो ये जो एक ही साउंड के शब्द है वो आपको डिफिकल्टी में एक हम भी आपको डिफिकल्टी लेवल पे लेके आ रहे हैं ताकि आपको समझ में आए कि शब्द का साउंड हो सकता है सेम सुनाई दे रहा हो. ट्रैक, श्रीक, पैक, रैक, ये एक साउंड पर एक सही वर्ड कौन सा है? ट्रैक. ओके, दैट इज द रीजन वी हैव गॉट सच काइंड ऑफ वर्ड्स विच अपीयर्स टू बी सिमिलर बट दे हैव अ डिफरेंट मीनिंग ऑल टुगेदर. थैंक यू पूजा, शोभा, अभय जी, ट्राई करिएगा इसको. वेरी गुड आफ्टरनून डेनी, आई होप यू आर डूइंग ग्रेट देयर डेनी. आई वॉन्ट टू रीड द फर्स्ट पेज मैम. अमित यादव अभी करते हैं बेटा, आते हैं अभी, आते हैं आपके पास भी आते हैं. देखो यू हैव गिवन द राइट आंसर तो अमित आप ही आ जाइएगा, लेकिन अभी रुक के आइएगा. वेट, लेट एवरीबडी ट्राई. अमित, शोभा, अभय, ओके, जाहिरा, इज जाहिरा विथ मी ऑल्सो? अमित प्लीज कम एंड रीड इट. यादव, यस मैम. ए लॉन्ग जर्नी टू ए डिस्टेंट आर अननोन प्लेस स्पेशली ओवर वाटर आर थ्रो आउटर स्पेस. ओ एज, वॉएज, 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 यस मैम. ठीक है, अब आप इसको थोड़ा सा शब्द को मैं समझा दूं. जब हम कोई भी अनिश्चित जगह पे जाते हैं, दैट मींस अगर मुझे ये नहीं पता कि मैं अपना सारा सामान इकट्ठा करके और शिप पे बैठ गई हूँ, मतलब बोट, जो एक बड़ा वाला, जो क्या बोलते हैं, क्रूज मैम, आई हैव सिट ऑन अ, हाँ जी, क्रूज. देखो क्रूज क्या होता है, शिप में तो क्रूज में ही बैठ के जाते हैं, बट क्या होता है, डेस्टिनेशन तय होती है कि तुम यहाँ से इंडिया से, अरे अगर तुम कुर्ग से या कर्नाटका कॉर्नर और इस साइड से अंडमान एंड निकोबार से तुम सिंगापुर जा रहे हो, तो तुम्हें डिस्टेंस पता है ना कि तुम यहाँ से वहां पहुंच रहे हो. पर वॉयज का मतलब होता है कि तुमको बैठ के अपनी सिटी को छोड़ना पता है, पर तुम किस तरफ जा रहे हो ये तुम्हें नहीं पता. एंड दिस इज ओनली पॉसिबल व्हेन यू आर ट्रैवलिंग ऑन अ शिप और यू आर ट्रैवलिंग ऑन एयर स्पेस काइंड ऑफ अ थिंग. दैट मीन्स यू हैव टेकन अप some kind of a plane and you are going in space and you don't know where you are going. Like suppose I go on a voyage on Mars and I know that I'm going to land on Mars there, but kahan pe Mars jaunga, space mein to nahi reh jaunga, wo kuch nahi pata. So then that is called as going on a voyage. Voyage, V-O. ab dekho last ka age yaad rahega, उससे कोई दिक्कत नहीं है ना, उस शब्द में ए जी ई. नाउ दिस सेंटेंस इज गॉट ए जी ई, दैट इज दैट वॉय, वी ओ वाय, वॉयज. ओके, लेट्स गो टू द नेक्स्ट एंड ट्राई दिस आउट. ये तो बहुत सिंपल है, आई थिंक एवरीबडी मस्ट बी अवेयर ऑफ इट. आई डोंट थिंक सो. नेमी चंद आ जाओ. यस मैम. ए प्रोटेक्टिव गारमेंट वर्न आवर क्लोथ्स व्हाइल कुकिंग. एप्रन. एप्रन. एप्रन, एब्सोल्युटली एप्रन. वी नो मॉप, वी नो मफलर, वी नो रनर एंड वी नो एप्रन. आई थिंक वी ऑल नो दिस, ऑल दीस वर्ड्स. मॉप पोंछा जो होता है जिससे आप क्लीनिंग करते हो, जो कपड़ा है या फिर समथिंग दैट यू क्लीन द फ्लोर. मफलर जो आप गले में पहनते हो. रनर, समथिंग ऑन द डाइनिंग टेबल इन द सेंटर यू कीप इट, दैट्स कॉल्ड एज अ रनर. एप्रन, एप्रन, द एनीबडी हु लव्स टू डू कुकिंग एंड डोंट वांट टू क्लोथ, देयर इज एन एक्स्ट्रा पीस ऑफ क्लॉथ दैट यू वेयर इट एंड टाई इट फ्रॉम द बैक, उसको कहते हैं एप्रन. यस, थैंक यू सो मच. एज किलर आई एम एब्सोल्युटली फाइन. लेट्स गो टू द नेक्स्ट. विपुल आनंद, तुम्हारे जवाब सही क्यों नहीं आ रहे हैं? वी आर जस्ट रिपीटिंग दीज थिंग्स, दिस वोकैबुलरी इज गेटिंग रिपीटेड अगेन. क्या प्रॉब्लम है विपुल आनंद? यू हैव बीन विथ मी, आई डोंट अंडरस्टैंड दिस. क्या हुआ मैम? आई एम नॉट अंडरस्टैंड मैम, व्हिच टॉपिक मैम? यू डोंट अंडरस्टैंड व्हाट मैम? यूज मैम, क्या करना है मैम?
देखो बपुल चार शब्द आ रहे हैं ना, उनमें से एक सही शब्द को तुम्हें चुनना है, वहां सेंटेंस दे रखा है ना तुमको, उसने वहां पे ब्लैंक भी लगा रखा है कि अगर कोई, मतलब वो मीनिंग भी साथ के साथ समझाया जा रहा है उस शब्द का, तो ढूंढो बिल्कुल, मैं नजर रख रही हूँ क्योंकि तुम अगर गलत जवाब दोगे तो मेरी स्क्रीन पे आ जाता है। यस मैम। बैट्स आर यूज्ड टू पिक अप एंड ईट फूड प्राइमरी इन एशियन कंट्री। पूजा निमिचंद संध्या दीपाली आ जाओ, दीपाली हेलो दीपाली। यस मैम। है क्या वो तो अच्छा सा फोन आ रहा होता कि हेलो हेलो कौन बोल रहे हो तो। यस मैम। दीपाली प्लीज टेल द अदर पर्सन टू कीप क्वाइट ऑन द व्हेन वी आर टॉकिंग जस्ट फॉर अ सेकंड। हां प्लीज कम दीपाली, दीपाली आ जाइए। यस मैम। सेकंड मैम रीड इट फॉर मी। ओके टॉपिक्स आर यूज्ड टू पिक up and eat food primarily in Asian countries. What is a broomstick? Chini kata. Huh? Chini kata ma'am, chopsticks. Chopsticks kya hoti hai? Chini kata. Dipali, awaaz aadhi aa rahi hai, dobara bolo. Anybody knows what's a chopstick? Please unmute and give me the answer quickly. Hello, am I audible? Yes, ma'am, you are audible. Ma'am, yes, ma'am. Kate chamcha, chopstick. No, ma'am. Chopstick are two sticks which we use to eat food. अरे long single sticks नहीं होती हैं क्या? Yes, ma'am. Yes, ma'am. लंबी सी जो noodles खाने के काम आती हैं. That is chopstick. स्पून मैम कहते हैं, ब्रूमस्टिक झाड़ू है। यस मैम, झाड़ू की तिल्लियां, ब्रूमस्टिक झाड़ू की एक एक सीख। तिल्ली तो तिल्ली होती है माचिस वाली, ये सीख है जो लंबी चीज होती है, अगर बंदी छोटी चीज होती है ना। सो डोंट गेट कंफ्यूज इवन इन दैट हिंदी पार्ट है। चलो आओ आगे चलते हैं, लेट्स ट्राई दिस आउट, ट्राई करिए प्लीज। आई एम स्पीकिंग इन हिंदी, इससे ज्यादा हिंदी नहीं आती भाई मुझे भी। यस सच श्रेया सोलंकी, वी सॉ दैट आंसर ऑफ योर्स, थैंक यू सो मच। ओके यास्मीन चेक, व्हाट आर यू ट्राइंग टू टाइप देयर? आई एम सॉरी आई डिडंट अंडरस्टैंड इट। ओके बिफोर आई गो हेड एंड कॉल द कॉलर देयर, आई एम शेयरिंग द प्रो इनवाइट एज पर योर रिक्वायरमेंट। प्लीज एंश्योर दैट यू आर एबल टू ज्वाइन अस। बहुत सिंपल तरीका है, आपने अगर हेलो इंग्लिश की एप्लीकेशन डाउनलोड कर रखी है तो आप प्रो इनवाइट का उसमें ऑप्शन आता है, नहीं तो आप प्रो इनवाइट जो मैंने आपको साइट भेजी है उससे भी हमसे जुड़ सकते हैं। टीचर्स जो आती हैं उनसे डायरेक्ट आपको अगर बातचीत करनी है तो आपको उनका नाम और उनका कोड टाइप करना पड़ेगा। अगर मेरे साथ आना है, मैं एक से दो आती हूँ, VEEMA1010 मेरा कोड है। ओके अलाउ मी टू कंटिन्यू नाउ। That is used for serving and eating food. ये session मैंने अभी थोड़े दिन पहले, I think इसी हफ्ते में लिया था। If I'm not wrong, it was on Tuesday we took this session with you people. 26th, 25th I took this session there. So can I have? Abhay, have you eaten your food? Are you there, Abhay? Please read the word. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Third man. Cutlery is used for serving and eating food. Okay, cutlery. Cutlery. Yes, cutlery. हाँ, बहुत आसान है. CUT cutlery. Cutlery is used for serving and eating food. Cutlery is used for eating and serving food. I'm going to the start. Pro learners, please be attentive because you will be called for just reading the words. रीडिंग द वर्ड्स है, ठीक है? मैं वर्ड दिखा रही हूँ। अमित यादव, फर्स्ट वन फॉर यू, द स्ट्रॉन्ग डिजायर टू ट्रेवल, क्या शब्द होगा ये? फोर्थ वाला आंसर था, बताइए शब्द को पढ़िए सिर्फ। अमित यादव, यस मैम, वंडरलस्ट, क्या बात। सेकेंड, कैन आई हैव वी देयर? यस मैम, एन एक्सकर्शन, एब्सोल्युटली एक्सकर्शन, thank you so much. third one
Third one, can I have Pooja Reddy here? Yes, ma'am. Pooja Reddy, can you read this word? Hitchhike. Hitchhike. Okay, good. Great. Done. Next, can I have here Shobha Srinivas? Shobha Srinivas. Shobha Sarak, can you read this word for me, please? First one is track. Track. Theek hai. Absolutely. Ek second, Shobha Srinivas, track is T-R-A-C-K. Track hai ye. Track. Track. E hai usme, A nahi hai. Track. Track hota hai jahan pe baqaida aapke paas plane surface bana hua aur aap uspe chal rahe. Theek hai? Chalo. Yes, ma'am. Bye. Okay. Sandhya, Sandhya, just read the word for me. Apron. April. Apron. Jor A pe dena hai, A P pe nahi dena. April. Apron. Thank you. Ek bar isko bhi try karo, Shobha. Sandhya. Chopstick. Ab hum try karte hain last ka. And I will call again Sandhya for this. Sandhya, just read this word. Cutlery is used for serving and eating food. हाँ, लेकिन Sandhya. Yes, ma'am. मेरे मुंह की तरफ देखो. Four नहीं है. It's not four. It's wrong. Four. O sound नहीं चाहिए. Four. Four. हाँ. फोर मत बोलो फोर ड्रॉप करो नीचे जॉ को चलो आगे बढ़ते हैं लेट्स ट्राई द नेक्स्ट चलो लेट्स पास पुट योर सेल्फ ऑन म्यूट एवरीवन आई विल कॉल द अकॉर्डिंगली आगे बढ़िए इट इज इन सेंट्रल एशिया लमन करक केवल चाइना में चॉपस्टिक नहीं होती हैं एशियन कंट्रीज में होती है फिर चाहे वो ताइवान हो चाहे जापान हो वहां भी इसी तरह का खाना खाया जाता है Okay, Tiger, if you have joined my class for the first time, please continue to be here for a little longer time. I hope you are going to learn something today. Aajaiye, let me just call the new people, not the new, let them settle down there. Okay, we have got Vivek. Vivek, aajao, Panchal, settle do aap to mere saath. Vivek, aajaiye, just read this. Yes, ma'am, I'm here. Read. Read, Vivek. Ma'am, I can't see. There is a interface blank. Okay, usko refresh karo. To cook food on a metal frame over fire is called as grill. So grill, jab bhi hum kisi metal ke upar, ye yaad rakhna. Kyunki aag ke upar lakdi rakh ke purana jo tarika tha, wo bhi usko bhi hum कहते हैं कि वो ग्रिल सेक्शन में ही आ रहा है लेकिन यहाँ स्पेशली मेटल फ्रेम की बात हो रही है इस सेक्शन ग्रिलिंग इज ऑलवेज डन ऑन फायर एंड इट्स लाइक अ मेटल काइंड ऑफ अ थिंग एंड यू ग्रिल इट लाइक यू डू द पनीर यू ट्राई एंड ग्रिल इट सो फायर कुकिंग जिसको हम बोलते हैं सो ड्रिल करना मतलब छेद करना लंबा स्क्रू बॉइल मतलब उबारना चिल मतलब बहुत ठंड ये चिल आजकल लोग इसको कुछ और भी तरह से लाइक ठंड ठंड रखो लाइक काइंड ऑफ थिंग पीपल आर टॉकिंग अबाउट इट So it's grill there. I hope your solution, you have resolved the problem there, Vivek. Dikhne aa gaya? You're able to see the screen now? Yeah. Now I can see, ma'am. Okay. Pooja, Sandhya and Dipali have already given us the high task. So dekhte hain aage kya hai? Dipali, Pratap, Smita and Vipul. Okay. A container used for heating or boiling liquid.
a container used for heating or boiling liquid. So, तुम्हें आंसर भी बताना है और कुछ एग्जाम्पल भी देना. विवेक आ जाओ, गिव मी द आंसर नाउ. हेलो, आंसर क्या है? फर्स्ट केटल. कौन सा वाला केटल? के ई डबल टी एल ई. क्या बात, इसका एग्जाम्पल बताओगे क्या काम आएगा? कुछ क्या काम में ले सकते हैं हमें बॉइलिंग वाटर और बॉइलिंग लिक्विड में? कौन सा लिक्विड काम में लेंगे? एनी आइडिया? पीपल कैन मेक टी और कॉफी. यू गेट सैशेज देयर. आप जब होटल में ठहरने जाते हैं तो आपको सैशेज मिलते हैं. केटली होती है वहां पे जो इलेक्ट्रिसिटी से ज्वाइन कर सकते हैं. लाइन इज लैगी. हम उसको उसमें पानी डालिएगा. देखा है आप लोगों ने होटल में? दैट इज कॉल्ड एज केटल. केटल जहाँ पे आप एक कंटेनर है जहाँ yeah. पानी को गर्म कर सकते हैं, हीट कर सकते हैं, मतलब कोई भी लिक्विड को. आई सी माय चिल्ड्रन यूजिंग इट फॉर सम अदर पर्पसेस आल्सो. लेट्स ट्राई द नेक्स्ट. केटल सी ए, इसीलिए मैंने पूछा. के ई डबल टी एल ई. केटल. केटल और केटल दोनों के प्रोनाउंसिएशन सेम ही है. सी ए का भी वो जानवर है, के ई ये एक प्रोडक्ट है, एक चीज है. ये पूजा जी, शोभा, संध्या, विपुल एंड दीपाली, टू डिसाइड हाउ अ डांसर और ग्रुप ऑफ डांसर्स विल मूव ड्यूरिंग अ परफॉर्मेंस इज टू. ओके, आई वांट हियर संध्या, कैन यू जस्ट रीड दिस वर्ड फॉर मी संध्या? संध्या. Yes, ma'am. Could you please read the third word for me, please? Choreographer. Par ka likha hua hai beta? Choreograph likha hua hai na? Sorry, ma'am. Choreographer. Choreographer. So don't get confused. Choreograph. That means if I have to, agar main ek group ko dance karwana hai, unko kaise dance karna hai, kaun si positions leni hai, wings mein kaun khada hoga, कौन कैस प्लेसमेंट का क्या क्या रहने वाला है, क्या हमें क्रॉप उसके साथ में इस्तेमाल में लेना है, क्या आउटपुट होगा, ये सारी की सारी चीजों का जो सोच विचार करता है, जो प्लेसिंग करता है, जो तैयारी करता है, ये एक प्रोफेशन है, इससे पैसा मिलता है, उसको हम कहते हैं कोरियोग्राफ. कोरियोग्राफ करना. और जो इसका काम करता है उसको क्या कहेंगे? वो भी आएगा आपके सामने, देखिएगा. नाउ दिस इज टॉकिंग अबाउट द प्रोसेस, द आर्ट प्रोसेस और जॉब ऑफ फिल्मिंग मूवी. फिल्मिंग वो जो आर्ट है जब आपको पिक्चर को कैसे पिक्चराइज करना है, कैसे पिक्चराइज करना है. शाहरुख खान और काजोल अगर खड़े हैं, कोई सीन है ऐसा, उस सीन को तुम्हें पिक्चराइज कैसे करना है. डायरेक्शन डायरेक्टर करेगा पर आप इसको पिक्चराइज करेंगे, उसके लिए भी एक प्रोफेशन होता है, उसको क्या कहते हैं? पूजा जरा बताएंगे क्या होता है? यू नीड टू गिव मी स्पेलिंग फॉर दैट. कम आता है तो ठीक है, नहीं आता तो गलत बताओ, हम ठीक करेंगे. सो डोंट बॉदर अबाउट इट. सिनेमेटोग्राफी. तुम पूजा हो? सॉरी मैम. विवेक तुम पूजा हो? नहीं, मेरे पूजा से ब्लूटूथ यानी कनेक्ट नहीं था मेरा. कोई बात नहीं, टेल मी विच, टेल मी द स्पेलिंग देयर प्लीज क्विकली. दिस वन सिनेमेटोग्राफी. नाउ ग्राफी वर्ड जी आर ए पी एच वाई. ग्राफी इज रिलेटेड टू द ग्राफिक्स. जो हम ग्राफ बनाते हैं, जो ग्राफिक्स नहीं होते हैं हमारे डिजिटल मीडिया पे, तो आजकल बहुत कॉमन शब्द आने लग गया है, और वो सिनेमा से रिलेटेड है. सिनेमा, सी आई एन ई एम ए. सिनेमा टू ग्राफ, सिनेमा को ग्राफ करना, इसलिए उसका नाम दिया गया है सिनेमाटोग्राफी. वाई शब्द वहां पे क्यों लगाया गया? सिनेमाटोग्राफी ग्राफ जी आर ए पी एच तक
भी होता है राइट, इसमें वाइट शब्द भी लगाया गया है, सिनेमाटोग्राफी, दिस इज ऑटोबायोग्राफी, कोरियोग्राफी, बायोग्राफी. व्हाई आर वी यूजिंग दिस एच? इट्स बिकॉज इट्स अ कंप्लीट सेंस, इट्स अ कंप्लीट प्रोफेशन, वी आर एडिंग इट टू इट. देयर इज सम ह्यूमन बीइंग गेटिंग अटैच्ड टू इट. इसको ट्राई करें, समथिंग जिसको हम निर्देश करना चाहते हैं, निर्देशक. यस, अब है कौन? अब है? हाँ यस मैम. हाँ बताएं. डायरेक्टर. ओके, स्टे विद मी. हाँ, जाना नहीं, मेरे साथ ही रुको. इसको पढ़ो. सिनेमाटोग्राफी. वेरी गुड. इसको पढ़ो, थर्ड वाले को. अब है कोरियोग्राफ. वेरी गुड. रीड दिस वर्ड मैम. केटली. ओके, रीड दिस वर्ड. इसमें मैं ग्रिल. वेरी गुड, थैंक यू. अगर लेट्स ट्राई दिस वन. नीरा शर्मा, हैव यू ज्वाइन मी? I can see, but I cannot see that you have joined me live there. I'm so sorry. Hello. Hello. Good afternoon, ma'am. Very good afternoon. Yes, tell me. मीरा, थैंक यू फॉर जॉइनिंग. थैंक यू. आप ही बोलेंगे इस बार का, सो गेट रेडी, यू हैव टू गिव आंसर, बट वेट, लेट एवरीबॉडी ट्राई. ओके मीरा. ओके मैम. ओके मैम. ओके यास्मीन शेख, व्हाट इज सो फनी अबाउट इट? डिड आई डू एनीथिंग फनी देयर? आई एम फ्रॉम बांग्लादेश. वेरी गुड स्वप्निल, आई एम सो हैप्पी दैट यू हैड टुक आउट टाइम टू जॉइन. शिवांगी अग्रवाल, थैंक यू फॉर गिविंग अस द राइट आंसर्स देयर. There is somebody who has joined with the name of Hello English. क्या आप अपना नाम बता सकते हैं Hello English से जो जुड़े हैं? मतलब आप कहाँ से जुड़े हैं? Hello English ऑफिस से जुड़ रहे हैं या आपने अपना नाम ही Hello English बना लिया? Okay. So there is one person called as Sachin Kumar Agni. This is Agrahari. I am taking your answer there, but I am calling here Mishra. Please come and give me the answer there. Neera Sharma, please come and give me the answer. Yes, ma'am. Screenplay. Okay, read the full sentence for me, please. The written form of a movie that also include instructions on how it is to be acted and filmed. Screenplay, okay. Ma'am. Very good. The written form. Written means रिटर्न होती है जो हम मार्च के महीने में हमें सरकार को देनी पड़ती है कि हमने क्या काम करा, उसको कहते हैं रिटर्न. RETURN, मेरा पैसा वापस दो, रिटर्न करो मेरा पैसा, दैट इज रिटर्न. ये लिखना है. W लिखा है उसके अंदर. सो द WRI द रिटन फॉर्म ऑफ, R डबल टैप हो रहा है ना उसको थोड़ा साउंड देखने के लिए. The written form of a movie that also includes instructions on how it is to be acted and filmed. Let's go to the next and try. Hi. अरे यास्मीन शेख, क्यों अटक गई हो? कैटल, सी ए डबल टी एल ई, जानवर होता है कैटल. सी ए डबल टी एल ई, यास्मीन, के ई डबल टी एल ई, गरम पानी करने की मशीन होती है, पानी, एनी लिक्विड, नॉट ओनली वॉटर. आई एम शेयरिंग फॉर यास्मीन शेख, शी इज रियली स्क्रूड हर हरसेल्फ विथ TAPPLE. यास्मीन चेक, स्पेशली तुम्हारे को क्लियर कर रही हूं ये चीज, तुम ध्यान से देखो. इसको कहते हैं कैटल. आई जस्ट शो यू द इमेज सो दैट यू डोंट गेट फ्लैबगास्टेड एंड गो स्टार्ट सेइंग दैट मीना मैम ने बोला था ऐसा कुछ. देख लो भाई, ये होती हैं कैटल.
इसको कहते हैं कैटल, टी ए डबल टी एल ई, ये जानवर है, कैटल दिख रहा है, ये जानवर है, राइट। आई होप नहीं बेटा, यास्मीन इज हैविंग सम इशू देयर, सो आई वाज जस्ट रिजॉल्विंग हर इशू देयर, और कुछ नहीं। चलिए आगे चलते हैं एंड लेट अस सी व्हाट नेक्स्ट कम्स। पूजा, विपुल, विवेक, शोभा, जी एंड संध्या हैव गिवन द राइट आंसर। जी वुड यू प्लीज कम एंड गिव मी द राइट आंसर प्लीज। यस मैम। वन हु रिप्रेजेंट्स अ कैरेक्टर इन अ ड्रामेटिक फिल्म, आंसर इज एक्टर। Actor, absolutely. This is easy. I know you all know it. Yes, Yasmin, आप गलती नहीं करना Yasmin, ठीक है? Very nervous. When you are very nervous, Pooja, what do you say? Pooja? What, ma'am? Pooja. Jittery. Jittery. वेरी नर्वस, जिटरी। ऐसे तरह मुझे बहुत घबराहट हो रही है, बहुत अजीब सी, स्पेशली जब आप मान लीजिए बहुत सारे ऑडियंसेस हैं, उनके सामने अगर आपको कभी कुछ बोलना है या आप जा रहे हैं कोई ऐसे इंटरव्यू के लिए जिसकी कंपनी में आपको काम करने की बहुत इच्छा है, ऐसे वाले टाइम पे हम बोलते हैं जिटरी, जिटरी। ग्ली एक बहुत अच्छा शब्द है, मुस्कुराना, लंबा खेच के मुस्कुराना, जिटरी, जे आई, जी नहीं है वो, जे आई। और जॉयस इज बेसिकली बहुत खुश वाले शब्द को हम जॉयस बोलते हैं, दैट्स एन एडजेक्टिव वर्ड हियर, आई डोंट नो व्हाई दे हैव पुट दैट। चलो यास्मीन आप गलती नहीं करना बेटा, है ना। थैंक यू सचिन कुमार, थैंक यू फॉर दैट आंसर देयर सचिन। कविता, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग। सुखरे, पीकू पाटिल, श्वेता, ओके आ जाइए। विवेक प्लीज कम। यस मैम, हियर। हेलो। हाँ बोलो। क्वाइटली सैड और थॉटफुल, दैट्स कॉल्ड पेंसिव। एब्सोल्युटली पेंसिव, बड़ा प्यार से शब्द काम में लो, क्योंकि ये तब लिया जाएगा जब आप बहुत दुखी हो, जब बहुत गहन विचार में बैठे हो कि मैंने ऐसा क्या कह दिया उसको कि वो इतना बुरा मान गया, अब मैं मेरी शादी को कैसे बचाऊं, एंड यू आर जस्ट सिटिंग एंड थिंकिंग अबाउट इट। ओ हाउ डू आई इम्प्रेस माय गर्लफ्रेंड, अगेन यू आर सिटिंग एंड थिंकिंग अबाउट इट। ये मजाक वाले बातें नहीं है, ये बहुत सीरियस बातें होती हैं जब भी किसी के जहन में या किसी की समबडी इज एक्चुअली गोइंग थ्रू एनी सच सिचुएशन, एनी सच इमोशन, यू आर इन अ डीप थॉट, दैट इज कॉल्ड यू आर इन अ पेंसिव मोड। पेंसिव, pensive, okay, let's go to the next and try. That's something you, yes Pooja, aa jaiye, please come and read the word for me please Pooja, thank you Abhay. Elated, very good, very good, very happy and excited. Bahut zyada jab aap khush hote hain, bahut prafullit shabd aaya hai na hindi ka, bada khoobsurat shabd hai ye bhi, then you see elated, मतलब आपके इमोशंस बहुत ऊपर चले गए, इसको इलेट करना है, इसलिए ये वर्ड लिया गया इलेटेड। द फीलिंग ऑफ वांटिंग टू हैव व्हाट समवन एल्स हैज, जो मेरे पास है एक फीलिंग है, एक फीलिंग क्या है जो दूसरे के पास है, दो फीलिंग है, लेकिन मुझे कैसी फीलिंग होती है कि दूसरे के पास तो है लेकिन मेरे पास नहीं है, तो उसको हम क्या कहेंगे विवेक, व्हाट विल वी कॉल दिस, जल्दी से बताओ विवेक, कम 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 विवेक। एनवे, एनवी, एनवी। आई एम रेफरिंग टू अभय, दीपाली, दीपक, शोभा, जी, जाहिरा, जिन्होंने सबने गलत दिया है उसको याद रखिएगा, दिस इज एनवी। व्हाट इज इट कॉल्ड एज, एनवी, जब भी दूसरे के पास कोई चीज है और मेरे पास नहीं है वो चीज, तो जो भावना हमें पैदा होती है वो कहलाती है एनवी। ट्राई करिएगा, थैंक यू यास्मीन, यू कैन गुड, पेंसिव, यस एब्सोल्युटली राइट, थैंक यू मुनेंद्र कुमार फॉर गेटिंग दिस।
Sachin Kumar related? Yes, absolutely. Absolutely. Pooja and Shobha. Shobha, who has given Srinivas, I think she must have given this right answer. But come quickly and read the sentence for me. Word and sentence, both. Srinivas, taking a little longer time. Hello, ma'am. I am Shobha Gokhne, ma'am. नहीं श्रीनिवास है हमारे साथ शोभा मुझे yes, पता है तुम्हारा नाम है yes, ma'am. श्रीनिवास शोभा तुम पढ़ सकती हो सरस जो वर्ड लिखा है yes, ma'am. पढ़ो एक्सुबरेंट अरे वाह फिल्ड विद एनर्जी एंड एंथुसियाज्म इज एक्सुबरेंट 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 और जू भी है हाँ एक्सुबरेंट क्योंकि यू और बी का साउंड आ जाएगा ई एक्स हमने बोल ही दिया यू बी का भी साउंड आएगा तो इट इज एक्सुबरेंट एक्सुबरेंट अबंडेंट हाँ एक्सुबरेंट चलिए लेट्स गो टू द नेक्स्ट एंड ट्राई दिस आउट थैंक यू मुनेंद्र कुमार फॉर ऑल दोस ब्यूटिफुल थिंग्स दैट यू आर सेइंग ये नहीं बता सकती कि मैं कहां से हूं चलिए A wide highway that is built for fast travel. बहुत अच्छे देखिए ये आजकल क्या पहले वो bridges बनते थे एक जगह से दूसरे जगह तक आजकल आप देखेंगे कि एक ब्रिज फिर उसके ऊपर एक और section बना हुआ होता है and then you know it has got two three platforms there basically और ऐसे भी होते हैं और एक ऐसी जगह बन जाती है जहां पे बिल्कुल खुला है रास्ता अब वहां कोई खोल दिया जाता है वहां से किसी आने जाने का बड़ा रास्ता है वहां आने जाने का ऐसा रास्ता मतलब हैवी व्हीकल छोटे व्हीकल ऐसे अलाउड नहीं होते खुला रास्ता है वहां पे भीड़ भाड़ नहीं होती है उसको हम कहते हैं फ्रीवे सिंपल है नथिंग ग्रेट अबाउट इट बट इट्स अ वाइड हाईवे दैट इज बिल्ट फॉर फास्ट ट्रैवल ये बेसिकली ट्रक के लिए या जो बहुत ट्रैवल करते हैं ना उन ट्रैवलर्स लाइक बसेस हैं इनके लिए काम में आता है Good, Apuja, Abhay, Deepak, Vipul, and Dipali and me. A shop where vehicles are repaired. Very simple. I think ये तो बहुत साधारण है सबको पता है रोज ही सबके काम आते हैं मैम आई वॉन्ट टू ज्वाइन योर क्लास तो आ जाइए ये मैं आपको प्रो इनवाइट भेज रही हूँ उसको ज्वाइन करिए VEENA 1010 टाइप करिए एंड यू आर गुड टू गो सिंपल गैरेज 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 देखिए जी ए लगा देंगे तो क्या बन जाता है एक शब्द वेर यू कैन रिपेयर द व्हीकल्स इट कुड बी लाइक फोर व्हीलर्स और टू व्हीलर्स देयर डजंट मैटर इट्स अ गैरेज देयर बट व्हेन आई जस्ट पिक अप द वर्ड आर ए जी ई रेज मतलब ये इस तरह की ये एक शब्द बता रही हूँ आर ए जी ई एक रेज होती है कि एक हवा चलती है एक हवा ऐसी चलती है जब सोच ये विचारों की हवा होती है हवा की बात नहीं है यहाँ पे लोगों की सोच की एक एक वो चलती है कि हाँ सारे के सारे ही डिजिटल मीडिया पे ही रह रहे हैं ये एक रेज है आज की दुनिया में सो दैट्स द वर्ड उसके आगे जी ए लगाया है और ये अल्फाबेट से बने सो दैट्स द ब्यूटी ऑफ द लैंग्वेज एनी लैंग्वेज फॉर दैट मैटर व्हाट डू आई डू कंटिन्यू टू कम एंड ज्वाइन माई क्लासेस दैट्स ऑल मुनिंदर ऑल यू हैव टू टाइप VEENA 1010 आई एम देयर फ्रॉम 1 to 2 इन द आफ्टरनून आई Join at around 1:05. 5 minutes लग जाते हैं कई बार ज्यादा मिनट भी लगते हैं जब हमें clearance नहीं मिल पाती है आप साथ जुड़ने के लिए So a bag that fills with air to protect a driver or a passenger with a vehicle crashes. एक ऐसा bag जो bag कहलाता है क्योंकि वो आप जब गाड़ी चला रहे होते हैं तो अगर मान लीजिए कोई एक्सीडेंट होता है तो वो bag खुल जाता है और आपको डायरेक्ट आपके शरीर को बजा लेता है हिट नहीं करता आप आगे की तरफ जो आपका डैशबोर्ड है उस पर जाके आप हिट नहीं करते हैं बहुत ज्यादा कामगर होता है उसको कहते हैं एयर बैग दैट्स कॉल्ड एयर बैग सिंपल टू अंडरस्टैंड एंड इजी टू लर्न देयर टू सर्व एज अ ड्राइवर फॉर अनादर ये बहुत ही खूबसूरत वर्ड है एंड आई एम वेरी श्योर अभय कैन गिव दिस वर्ड बहुत बार पढ़ चुके हैं अभय आ जाइए प्लीज कम Abhay, I think he's busy. Deepak, Nikam, please come. Deepak, come. Yes, ma'am. To serve as the driver for another chauffeur. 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 Chauffeur, huh.
chauffeur. Okay, this is the last slide. Let's try this. Abhay, Pooja, Deepak ji and Sandhya have given the right answer with Vipul there. Okay. A narrow street. Okay. Let us call here quickly. Meera Sharma, could you please come and give me the right answer? Agar aapko